जंगल में बहुत तेज गर्मी से तोते के बच्चे सूख चुके थे। अब तोते का एक भी बच्चा नहीं बचा था। चालाक तोता अब बच्चा उगाने की सोचता है। वह एक गड्ढा खोदकर सूखे बच्चों को दफना देता है और फिर पानी लेने तालाब में जाता है। लेकिन मछलियां सूख कर कंकाल बन चुकी थीं। अब चालाक तोता अंडों के पेड़ के पास जाता है और ढेरों अंडों को टोकरी में भरकर ले आता है। तोता अंडों से पानी निकालकर गड्ढे में डाल देता है। अगली सुबह जब तोता देखता है कि बच्चों की जगह मुर्गियां लगी हुई हैं, तो तोता रोने लगता है। फिर लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया